तो दोस्तों फाइनली लगभग 1000 फीट ऊपर चढ़ने के बाद वो जगह जो है हमें मिल चुका है जहाँ पे जिस पत्थर में मारने पे नगाड़ा का आवाज आता है। तो फाइनली ये वो जगह है इस बड़े से पत्थर, इस बड़े से चट्टान में, जहाँ पे यदि हम हाथ डाल करके अंदर इस पत्थर को मारते हैं तो नगाड़ा का आवाज आता है। और इस पत्थर को हम मारने जा रहे हैं, देख सकते हैं अंदर देख सकते हैं छोटे छोटे जो है इसमें ये छेद हैं। तो मैं बजाता हूँ, देख सकते हैं, देख सकते हैं 1 2 3।